अस्सलामुअलैकुम। अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को एक दफ़ा ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। नींद में खराटों का 100% हल। सरसों का तेल नाक में डालें, खराटों का बेहतरीन इलाज है। सरसों के तेल को ड्रॉप में डाल लें, फिर इससे रोज़ाना रात को सोते वक्त 4 से 5 कतरे एक एक करके नाक में डालें। यकदम ना डालें, सिर्फ सरसों का तेल डालना है, कोई और नहीं। कुछ अरसे में खराटे ख़त्म हो जाएंगे और आखिर में ढेरों खुशियों के साथ सलामत रहें।